सोचो एक ऐसा फाइटर जेट और जो इंडिया ने खुद बनाया हो और जो दुश्मन को हवा में हाई चैलेंज कर दे। ये है हाल तेजस, इंडिया का इंडिजिनस सुपरसोनिक फाइटर जेट। ये मैक 1.6 टक की स्पीड से उड़ सकता है और इसमें एडवांस्ड रडार और मिसाइल्स लगे होते हैं। अगर ऐसे पावरफुल इंडियन वेपन्स पसंद है, अभी लाइक करो, कमेंट करो और चैनल सब्सक्राइब करो। तेजस लाइट वेट है, फास्ट है और इंडिया की एयर पावर का फ्यूचर बन रहा है। क्या ये ग्लोबल लेवल पार भी कंपटीशन दे सकता है?